नमस्ते, मेरा नाम मुद्रा है और स्वागत है आप सबका हमारे रियल एनयू के यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं कि आवाज़ हमारे ब्रेन तक किस तरीके से पहुंचती है। इसके दो तरीके, एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन। एयर कंडक्शन मतलब हवा के माध्यम से सुनना, जैसे कि हम नॉर्मली सुनते हैं। आवाज़ एयर कैनल के थ्रू अंदर जाती है, एयर ड्रम और 3 छोटी हड्डियाँ वाइब्रेट करती है और फिर सिग्नल इनर ईयर से ब्रेन तक पहुँचता है। बोन कंडक्शन मतलब हड्डियों के माध्यम से सुनना। यहाँ आवाज़ की वाइब्रेशन सीधे स्कल की हड्डी से होकर इनर ईयर तक जाती है। जैसे कि मोबाइल की वाइब्रेशन को अगर आप सिर पे लगाओ तो अंदर आवाज़ फील होती है। डॉक्टर्स दोनों टेस्ट करते हैं हियरिंग टेस्ट के टाइम पे। अगर बोन कंडक्शन से सुनना ज़्यादा क्लियर है और हवा के माध्यम से सुनना वीक है तो प्रॉब्लम आउटर या मिडल ईयर में है। अगर दोनों वीक हैं तो फिर इनर ईयर अफेक्टेड होता है। इसे और भी जानकारी और एक्सपर्ट टिप्स के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।